नमस्कार, मैं राजेश्वरी आपका स्वागत करती हूँ मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे काढ़ा। अक्सर ठंडी के मौसम में सभी को खांसी, सर्दी, जुकाम होती रहती है। ये काढ़ा मैं अपने घर में सभी को बना के पिलाती हूँ। इससे हमें बहुत फ़ायदा होती है। अगर आपको ये काढ़ा का रेसिपी थोड़ा सा भी फ़ायदेमंद लगा तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर इस काढ़ा को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी ये देख लेते हैं। मैंने यहाँ काढ़ा बनाने के लिए 4 लवंग लिया है, 8 काली मिर्च, 1 इंच दालचीनी, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 इलायची, 4 काले किशमिश, आधा नींबू, 1 छोटा टुकड़ा गुड़, 1 तेज पत्ता और 4 तुलसी के पत्ते चाहिए। और काढ़ा बनाने के लिए हमें पानी की भी ज़रूरत होगी। पहले एक कूटनी में हम सारे मसालों को कूट लेंगे। मैंने यहाँ दालचीनी और इलायची को पहले कूट लिया है। उसके बाद हम एक एक करके सारे मसालों को कूट लेंगे। तेज पत्ता, गुड़, नींबू और काले किशमिश को छोड़ के मैंने सारे मसालों को कूट लिया है। अब एक सॉसपैन को गरम करने के लिए रखेंगे। सॉसपैन गरम होते ही हम इसमें 1.5 कप पानी डालेंगे। मैं यहाँ 1 कप काढ़ा बना रही हूँ। 1 कप काढ़ा बनाने के लिए हमें 1.5 कप पानी डालना है। और इसमें हम कूटा हुआ सारा मसाला डालेंगे और इसके साथ 1 तेज पत्ता भी डाल लेंगे और 4 काले किशमिश को तोड़ के हम डाल लेंगे। आप ज़रूर काले किशमिश को डाल लीजिएगा, इससे आपका इम्यूनिटी बढ़ता है। अब हम फ्लेम को बढ़ा लेंगे। हाई फ्लेम पे हमें इसको एक उबाल आने तक उबालना है। अब ये एक उबाल आना शुरू हो गया है। इस वक्त हम फ्लेम को कम करेंगे और पानी कम होके 1.5 कप से 1 कप होना चाहिए, तब तक हम इसको उबालेंगे। अब करीब 10 मिनट हो गया है। अब अच्छे से उबल रहा है। इसमें हम 1 टुकड़ा गुड़ डालेंगे और गैस को बंद करेंगे। काढ़े की गर्मी से गुड़ अपने आप पिघल जाएगा। अब हम एक स्ट्रेनर की मदद से हम सारा काढ़ा को 1 कप में छान लेंगे। आप देख सकते हो कितना बढ़िया रंग आया है इस काढ़े को। सारे मसाले अपने फ्लेवर्स को इसमें छोड़े हैं। अब हम लास्ट में इसमें थोड़ा सा नींबू का रस निचड़ेंगे। आप ज़रूर इस काढ़े की रेसिपी को ट्राई कीजिए। अगर आपको खांसी सर्दी है तो आपका खांसी सर्दी चला जाएगा। अगर आप हर दिन बना के पियोगे तो आपको खांसी सर्दी जुकाम कभी भी नहीं होगा। फिर मिलते हैं एक और नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।